अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। आज की वीडियो में मैं एक और इफ़ेक्टिव कहवा लेके आया हूँ जो कि ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए है जिनको ड्राई कफ़ हो, यानी खुश्क खांसी हो, गले में ख़राश हो, फ्लू हो और सर भारी भारी सा रहता हो। ये कहवा मैं अपनी फैमिली में भी यूज़ करवाता हूँ, अपने दोस्तों को भी यूज़ करवाया है मैंने। तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ये पूरी वीडियो देखिएगा ताकि मैं आपको बता सकूं कि ये कहवा कैसे बनता है और इसके लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो आइए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। सबसे पहले हमने एक पैन लेना है, उसमें एक मग पानी डाल के पानी को अच्छी तरह बॉईल कर लेना है। जब तक पानी बॉईल होता है मैं आपको बताता हूँ कि हमें इसके लिए क्या क्या चीज़ ज़रूरत होगी और हमने इसमें क्या क्या ऐड करना है। उसके लिए हमने 5 दाने लौंग के लेने हैं, 2 सब्ज़ इलायची और ये छोटी सी हमने दालचीनी लेनी है और ये तकरीबन छोटा हाफ चम्मच हमने पत्ती लेनी है। इससे ज़्यादा नहीं लेनी, ज़्यादा पत्ती डल गई तो वो फिर हमारे गले को लग जाएगी। और ये हमने साथ में शहद ले लेना है। शुगर की जगह, चीनी की जगह हम इसमें शहद ऐड कर देंगे। अब हमारा पानी तकरीबन गर्म हो चुका है। अब हम इसमें एक एक करके चीज़ें ये डाल देंगे। सबसे पहले हम इसमें लौंग डाल देंगे। हमने लौंग इसमें डाल दिए। इसके बाद हम सब्ज़ इलायची, भी ऐड कर देंगे। अब हम इसमें दालचीनी ऐड कर देंगे। इसमें दालचीनी ऐड कर, इन तीनों चीज़ों को हम अच्छी तरह पहले पका लेंगे। सबसे एंड में बस हम कुछ सेकंड के लिए, 1 मिनट के लिए पत्ती को डालेंगे, उसे पकाएंगे ताकि वो ज़्यादा नहीं डालनी, बिल्कुल ही कम मिकदार में डालनी है ताकि वो हमारे गले को ना लगे। पहले हम इनको अच्छी तरह पका लें। अब ये तकरीबन पक चुके हैं और बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है। अब हम इसमें पत्ती ऐड कर देंगे जो थोड़ी सी हमने पहले ही ले ली थी और इसे अब जोश आने तक हम इसे भी पका लेंगे। ये अब हमारा तकरीबन रेडी हो चुका है। अब हम इसे कप में निकाल लेंगे। अब हम इसे अच्छी तरह छान के कप में डाल देंगे। अब हम इसमें 1 चम्मच शहद ऐड कर देंगे और अच्छी तरह इसे मिक्स कर लेंगे। ये मैंने सिर्फ अपनी ड्राई कफ़ के लिए स्पेशल बनाया है। आप लोग जिसे ज़्यादा फ्लू हो तो आप इसमें 3-4 ड्रॉप्स लेमन के भी डाल सकते हैं, उसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये मैंने सिर्फ ड्राई कफ़ के लिए था, इसलिए इसमें सिर्फ शहद मिलाया है। तो आप लोगों को आज की वीडियो कैसी लगी आप लोगों ने कमेंट्स में ज़रूर बताना है। वीडियो आपको अच्छी लगे तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया करें और वीडियोस को लाइक ज़रूर किया करें और पूरा देखा करें, एंड तक देखा करें ताकि आप इनसे फ़ायदा भी हासिल कर सकें और अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक आप लोगों को सेहत और ईमान वाली लंबी ज़िंदगी दे। दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। आज के लिए इतना ही काफ़ी। फ़ी अमानिल्लाह। अल्लाह हाफिज़।